प्लीज अंकल, प्लीज कोई मेरी बिल्ली को बचाओ। अंकल रुक जाओ, मेरी बिल्ली को बचाओ, मेरी दोस्त डूब रही है। कार चली जाती है। आंटी जी प्लीज प्लीज, बाबू आंटी भी देखकर चली जाती हैं। भैया क्या आप मेरी मदद करोगे? मेरी दोस्त, मेरी बिल्ली तालाब में डूब गई है। अब रात भी होने वाली है, उसे डूबने से मरने से बचा लो भैया। क्या भगवान जी वेद को कोई उपाय देंगे? ये जानने के लिए नीचे दी गई हुई फीचर वीडियो को देखें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। हमारा चैनल संस्कारों के नींव से जुड़ा हुआ है।